बूढ़ी औरत ने पड़ोसियों से मदद मांगी, लेकिन किसी ने उस पर ध्यान नहीं दिया, क्योंकि सबको लगा उसके पास पैसे नहीं हैं। पानी लगातार बह रहा था, बगीचे के फूल मुरझा रहे थे और बूढ़ी औरत चुपचाप बैठी थी, बेबस। तभी वहां एक यंग प्लम्बर आया। उसने ओल्ड लेडी की परेशानी देखी और बिना कुछ सचे तुरंत मदद करने लगा। ओल्ड लेडी ने अपनी बची हुई थोड़ी सी सेविंग्स उस प्लम्बर को देनी चाहिए, लेकिन प्लम्बर मुस्कुराया और पैसे वापस उसके हाथ में रख दिए।